आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी इंतहाई लजीज लाहौरी कीमा चने की रेसिपी। तरीदार रसीले चने, मसालों के चटपटे फ्लेवर्स और रेस्टोरेंट स्टाइल कीमा चने मेरे स्टाइल से ज़रूर ट्राई करें। यकीन करें, खाकर दिल खुश हो जाएगा। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू प्राइम टेस्ट, जहां आपको मिलती हैं यूनिक, आसान और डिलीशियस रेसिपीज। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। एक कढ़ाई में शामिल करेंगे 1 कप ऑयल और इसमें शामिल करेंगे 1 टेबलस्पून सब्ज़ और खुश्क लाल साबुत मिर्च दरदरी कोट कर। अब इसमें शामिल करेंगे 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का फ्रेश पेस्ट। इन तीनों चीज़ों की 1 मिनट के लिए अच्छी तरह से भुनाई करेंगे प्यारी सी खुशबू आने तक। अब इसमें शामिल करेंगे कीमा। यहाँ पर मैंने 1 केजी कीमा लिया है मटन का, आप यहाँ बीफ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 3 से 4 मिनट के लिए कीमे की अच्छी तरह से भुनाई करेंगे हाई फ्लेम पर, इसका कलर चेंज हो जाने तक। और एक ज़रूरी टिप, कीमा बनवाने से पहले गोश्त को अच्छी तरह से वॉश करके फिर कीमा बनवाएं, लेकिन कीमा बनने के बाद हरगिज़ इसे वॉश ना करें, वरना कीमे का असल जायका ख़त्म हो जाएगा, मसालों के साथ इसकी अच्छी तरह से बुनाई नहीं होगी और रिजल्ट रेस्टोरेंट जैसा नहीं आएगा। अब इसमें शामिल करेंगे 2 बड़े साइज़ के टमाटर ग्रेट करके। साथ ही हम शामिल करेंगे 4 से 5 टमाटर का पेस्ट बनाकर। अच्छी तरह से इन चीज़ों की बुनाई करेंगे हाई फ्लेम पर तकरीबन 2 मिनट के लिए। फिर इसमें शामिल करेंगे कुछ स्पाइसेस। 1 टेबलस्पून चिली फ्लेक्स शामिल करेंगे, 1 टेबलस्पून भुना कुटा हुआ ज़ीरा, 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1/4 टेबलस्पून शामिल करेंगे हल्दी, 1 टीस्पून शामिल करेंगे नमक, 1 टेबलस्पून कुटा हुआ धनिया ऐड करेंगे और 2 सब्ज़ इलायची शामिल करके अच्छी तरह मसालों के साथ मिक्सिंग करेंगे और मीडियम फ्लेम पर कवर करके पकाएंगे तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए। 5 से 6 मिनट पकने के बाद कीमा 50% कुक हो चुका है। अच्छी तरह से इसको मिक्सिंग करेंगे और आप इसमें शामिल करेंगे चने। मैंने तकरीबन 1.5 पाव के करीब सफ़ेद चने लिए थे और इनको अच्छी तरह से वॉश करके पूरी रात के लिए भिगो कर रख दिया था। चने शामिल करने के बाद अच्छी तरह से दोबारा मिक्स करेंगे और कवर करके पकाएंगे तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए। 6 मिनट कवर करके पकाने के बाद पानी काफ़ी हद तक खुश्क हो चुका है। अब हाई फ्लेम पर इसकी बुनाई करेंगे अच्छी तरह से, ताकि ये जो ऑयल है वो सेपरेट हो जाए। अब इसमें शामिल करेंगे कटा हुआ सब्ज़ धनिया और बारीक कटी हुई अदरक के लच्छे। अब इसे निकाल लेते हैं एक प्यारी सी प्लेट में। यहाँ पर हम्बल सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और फैमिली फ्रेंड्स के साथ लाजमी शेयर करें, और अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि आपको इसी तरह की आसान और डिलीशियस रेसिपीज़ मिलती रहें। अगर आपने मेरे बताए तरीके से ये कीमा चने बना लिए तो यकीन करें, ना तो आपके कीमे का कलर डार्क होगा और ना ही चने कच्चे रहेंगे। बहुत ही रसीले और तरीदार कीमा चने बनकर तैयार होंगे। गरम रोटी या फिर नान के साथ एंजॉय करें और मुझे फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।